देखो मेरे शहर के कुछ लोग बोलते हैं कि मेरे डॉग्स के अंदर वायरस है, तो मैं ऐसे तो खर्चा कर नहीं सकता, इसलिए मैं बाहर पता लगाने के लिए आ जाता हूँ और अपने डॉग्स के 2 लोगों को कटवा देता हूँ। उसके बाद थोड़ी देर इनको देखता हूँ, लेकिन यहाँ पर तो कुछ नहीं होता है। तभी अचानक पुलिस वाले आ जाते हैं यार, जिसके बाद मैं उनको सारा मैटर बता ही रहा था। तभी वो लोग अरे यार ये लोग मेरे को जेल में बंद कर देते हैं और मैं इनको बताता हूँ कि मेरे डॉग्स के अंदर वायरस नहीं है, लेकिन ये साले मान ही नहीं रहे हैं। फिर क्या यार, भाड़ में जाएं ये लोग, मैं तो चला सोने। The next day. चाहे जो हो यार, जेल के अंदर तो सोने। अरे भाई ये कौन लोग हैं? अबे मजनू, वो तेरे वायरस के वजह से। अरे वायरस की वजह से? अबे साले इतने सारे ज़ॉम्बी, अब मेरा क्या होगा? जल्दी से मुझे यहाँ से निकलना पड़ेगा। बाकी तुम लोग ऐसे टुकुर टुकुर मत देखो, वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो। कल पार्ट 2 ले आऊंगा।